इनके साथ फीचर भी दिखाने वाला हूँ। यहाँ से लेके यहाँ तक हॉट व्हील्स है, यहाँ से लेके यहाँ तक मॉडल कार है और ये बाकी सारी गाड़ियाँ हैं। और मैं आपको गाड़ी के फीचर और नाम बताऊँगा। ये रोल्स रॉयस है और इसकी जब मैं इसके दरवाज़ा खोलता हूँ ना, इनमें से कोई भी ये टी है, इसका लॉक वो बचता है इसका, और आगे वाली लाइट भी थोड़ी सी ब्लिंक होती है और इसके ऐसे दरवाजे खुलते हैं और इसके यहाँ से ना छतरी भी निकलती है। और इसकी ये जो रोल्स रॉयस की कंपनी है ना, ये जहाज़ बनाती है। और इसकी डिग्गी ये देखें, इसकी डिग्गी सारा कुछ खुलता है इसका सिवाय सनरूफ के अलावा। और मैं आपको नेक्स्ट कार दिखाता हूँ। ये रही नेक्स्ट कार डीवो। और ये देखें, इसका मैं आपको डिग्गी दिखाता हूँ। इसके अंदर आप बैठ भी सकते हैं और स्विमिंग पूल भी बना सकते हैं और घर भी बना सकते हैं, छोटा सा बिल्कुल घर आ सकता है। और आप इसके अंदर यहाँ पे सीटें लगी होती हैं, वो भी रख सकते हैं। और अभी मैं आपको इसके दरवाजे खोल के दिखाता हूँ। ये देखिए, इसके दरवाजे भी खुलते हैं और इसका इंजन भी खुलता है। ये ज़्यादा ऑफ रोडिंग के लिए यूज़ होती है, इसलिए आप इसके जो ये है ना, इस पर आप 80 kg से ऊपर नहीं बैठ सकते। चलो इसको नेक्स्ट कार दिखाते हैं। ये है होंडा फिट। ये थोड़ी सी पुरानी है और ये इसका पीछे वाला देखो, ये इसकी ग्राउंड क्लियरेंस बहुत नीचे होती है। ये इसके यहाँ डिग्गी पे टायर में मिलता है। इसकी डिग्गी पे अभी आप सामान नहीं रख सकते, मगर आप रिवो की डिग्गी में ज़्यादा सामान रख सकते हो। और ये देखें, इसकी ये लुक है सब कुछ खोल के। ये इसका इंजन ठीक ही है बस। और इसकी डिग्गी रोल्स रॉयस से नहीं, रोल्स रॉयस से छोटी है, मगर इसके अंदर ज़्यादा चीज़ें आ सकती है ऐसे ऐसे घुसा के। और इसकी यहाँ से ये बड़ा है। बाय बाय गाइस, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो लाइक एंड सब्सक्राइब कर देना। बाय बाय गाइस।